क्या आपने कभी सोचा है कि रात में आने वाली ये आवाज सिर्फ रात को ही क्यों आती है? वेल, ये एक मेल क्रिकेट की आवाज होती है जो अपने पंखों को आपस में इस तरह रगड़कर ऐसी आवाजें निकालता है ताकि फीमेल इसे सुनकर उस तक पहुंच जाए और फिर ये आपस में मेटिंग कर सके। और कुछ क्रिकेट्स तो इतने हरामी होते हैं कि वो एक पत्ते में छेद करके अपनी आवाज दूर तक पहुंचाते हैं ताकि दूर दराज की फीमेल्स को भी पटा सके। और ये सब कारनामे अंधेरे में होते हैं जिससे कोई शिकारी इन्हें नहीं देख पाता और ये आराम से अपना काम निपटा लेते हैं।